भारत बंद के समर्थन में उतरेगा नई मुंबई का सिख समुदाय, वासी टोल नाका से मानव श्रृंखला बनाकर करेगा आंदोलन। किसानों के भारत बंद को नई मुंबई के सिख समुदाय ने भी समर्थन का ऐलान किया है। नेरुल के गुरुद्वारा में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुप्रीम काउंसिल ऑफ गुरुद्वारा के नई मुंबई हेड MS रंधावा एवं अन्य प्रतिनिधियों ने कहा कि मोदी सरकार ने किसानों के लिए काला कानून बनाया है। यह कानून तत्काल रद्द होना चाहिए और किसानों के हिसाब से नया कानून बनना चाहिए। रंधावा ने कहा कि हम किसानों के समर्थन में नई मुंबई के वासी टोल नाका से मानव श्रृंखला बनाएंगे और पनवेल तक आंदोलन करेंगे। सिख प्रतिनिधियों ने कहा कि किसान सरकार से न्याय मांग रहे हैं और यदि सरकार ने न्याय की बजाय अन्याय दिया तो हम कुर्बानी देने से पीछे नहीं हटेंगे। आइए सुनाते हैं सिख समुदाय ने और क्या कुछ कहा। हम गवर्नमेंट को झुकाना नहीं चाहते, लेकिन गलत हैं तो उनको झुकाना चाहते हैं, ठीक हैं तो हम उनका समर्थन करते हैं, क्योंकि हमारी बनाई हुई गवर्नमेंट है। हम भी किसान के बेटे हैं, हम लोग आज आगे क्यों कि हम लोग देख रहे थे गवर्नमेंट कुछ करेगी, गवर्नमेंट नहीं कर रही तो हम लोग को भी लगना पड़ा। हम लोग किसानों की तरफ से जो ऐलान किया गया है कि भारत बंद रहे, हम उसके बारे में पूरा शांति में ही उनको सपोर्ट करते हैं और सबको अपील करते हैं, पूरे महाराष्ट्र को, पूरे भारतवासियों को, कि सब अपने अपने बिजनेस को कल बंद रखें और सब गवर्नमेंट को संदेशा दें कि आप इस कानून को जो कानून गलत कानून बनाएंगे उनको रद्द करो। हम लोग कल शाम को 5 बजे सब लोग टोल नाका से लेकर जितनी लंबी लाइन बन सकेगी, इधर नरूल की तरफ, पनवेल की तरफ जितनी लाइन बन सकेगी हम बनाएंगे, साथ में बैनर लगाएंगे और पीसफुल खड़े रहेंगे। हम लोग ये उम्मीद रखते हैं कि सरकार को ये सोचना चाहिए कि किसान के बगैर हिंदुस्तान चल नहीं सकता है। किसान को तकलीफ दोगे तो हिंदुस्तान को तकलीफ है और विदेश में भी तकलीफ है, पूरे हिंदुस्तान में तकलीफ है, तो किसान की बात माननी चाहिए। एक कानून रद्द करके नए कानून सबके सलाह के साथ बनाए जाए। हम लोग 20 फुट वहाँ पे किसान बैठे हैं, अगर उनको तंग करेंगे सब करेंगे तो हम लोग 20 फुट कुर्बानी दे देंगे। ब्यूरो रिपोर्ट, TV1 इंडिया। लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।